Hello student, so in this chapter, this is a second part, we have to discuss about it. क्या है second part में आपको दिया है कि journey through different habitat की जो journey है उसके बारे में दिया है. Some terrestrial habitat मतलब स्थानीय निवास जो है उसके बारे में. Deserts, पहले deserts के बारे में. We discuss the abiotic factor of a desert and the adaptation in camel to this. ठीक है, हमने abiotic factor जो है जैसे कि heat, hot का होना, बहुत ज़्यादा गर्मी का होना, ठीक है, इस सब के बारे में पढ़ लिया है. desert के बारे में और किस तरीके से camel उसे accept करता है, adapt करता है. What about other animal and plant? There are found in desert. और अलग अलग जो plants और animals पाए जाते हैं उनके बारे में क्या? Do they have the same kind of adaptation? क्या उनका एक ही जैसा adaptation है जैसा camel का है वैसा ही? तो start करते हैं. There are desert animal like rats and snakes which do not have the long legs that the camel has. मतलब उनके long legs तो होते नहीं जैसे camel के होते हैं. To stay away from the intense heat during the day, they stay in burrows deep in the sand. वो क्या करते हैं कि जब उनको है ना उसके अंदर रहना होता है, ठीक है, इतनी धूप इतनी गर्मी के अंदर, तो वो क्या करते हैं जो दिन के टाइम में जो बहुत ज़्यादा हॉटनेस होती है जब, तो वो बोरों में यानी होल करके ज़मीन के अंदर डीप में रहते हैं. दिस एनिमल सम आउट ओनली ड्यूरिंग इन द नाइट व्हेन इट इज़ कूलर. और ये बाहर कब आते हैं जब रात का समय होता है, ठंडा होता है, ठंडक होती है तभी ये बाहर आते हैं. शोन इन फिगर सम टिपिकल प्लांट्स that grow in a desert, how are this adapted to the desert? वो किस तरीके से desert adapt करता है? देख, जैसे कि ये दिया है आपको, देखो rats जो हैं वो कैसे soil के अंदर एकदम अंदर हैं, deep में घर बना कर रहते हैं, ऐसे snakes भी रहते हैं, ठीक है. Some typical plants that grow in desert, cactus है, ये सारे plants दिए हुए आपको. Some parts of the two plants, ash was done for activity 4 in chapter 7, where we studies transpiration in plants. Leaves the potted plant in the sun and observe after a few hours. What do you see? Do you notice any difference in the amount of water collected to the two polythene bags? Desert plants lose very little water through transpiration. वो क्या करते हैं? बहुत ही कम पानी का transpiration करते हैं. The leaves in desert plants are either absent, very small, or they are present in the shape of spines. कैसे होते हैं? या तो वो बहुत छोटी होती हैं, या फिर absent होती नहीं है leaves, या फिर वो spine की तरीके से होती है. This help in reducing loss of water from the leaves through transpiration. और इस वजह से वो उन्हें help करते हैं कि transpiration जो है वो कम होता है. The leaf-like structure you see in a cactus is in fact its stem. Photosynthesis in this plants is usually carried out by the stems. और इस सब plants में जो photosynthesis होता है कि जो process होती है वो किसके द्वारा होती है? बाकी सारे plants में तो वो leaves से होती है, but इसमें किससे होती है? Stem से होती है. Stem is also covered with the thick waxy layer which help to retain water. Most desert plants have roots that go very deep into the soil for absorbing water, जो कि बहुत ही अंदर की तरफ होती है जिससे कि water जो है वो absorb किया जा सके. अब next region आया है mountain region के बारे में. These habitats are normally very cold. कैसे होते हैं? Cold होते हैं and wild, windy होते हैं, मतलब हवा वाले होते हैं. In some areas snowfall may take place in winter. और बहुत से ऐसे area आए हैं माउंटेन रीजन में कि जहाँ पर विंटर के समय में बर्फ गिरती है. देयर इज़ अ लार्ज वेराइटी ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स लिविंग इन द माउंटेन रीजन. और वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा लार्ज वेराइटी में एनिमल्स और प्लांट्स है जो कि वहाँ रहते हैं माउंटेन रीजन में. हैव यू सीन द काइंड ऑफ ट्रीज शोन इन फिगर? ऐसे ट्रीज आपने देखे हैं? ये सारे माउंटेन हैबिटेट्स के हैं. इफ़ यू लाइव इन अ माउंटेन रीजन और हैव विजिटेड वन, you may have seen a large number of such trees. ऐसे आपको trees देखने को मिलेंगे जब आप mountain area में जाएंगे तब. But have you ever noticed such trees naturally growing in other region? Other region में ऐसे grow करते हैं? No. How are these trees adapted to the condition prevailing in their habitats? वो किस तरीके से अपनी habitats को ले लेते हैं? These trees are normally
कोन शेप्ड एंड हैव स्लोपी ब्रांचेस. इनका जो शेप होता है वो कैसा होता है, कोन शेप का होता है और स्लोपी होती है इसकी ब्रांचेस. द लीव्स ऑफ सम ऑफ दिस ट्रीज आर निडल लाइक, निडल के जैसे उनकी लीव्स होती हैं. दिस हेल्प द रेन वाटर एंड स्नो टू स्लाइड ऑफ इजिली, और इस वजह से वो जो उनके ऊपर स्नो या फिर रेन वाटर पड़ता है वो आसानी से नीचे की तरफ चला जाता है. देयर कुड बी ट्रीज विच शेप्ड वेरी डिफरेंट फ्रॉम दिस दैट आर, अलग अलग शेप के होते हैं, ऑल्सो प्रेजेंट ऑन माउंटेन. दे मे हैव डिफरेंट काइंड ऑफ एडेप्शंस टू सर्वाइव ऑन द माउंटेन. एनिमल्स लिविंग इन द माउंटेन रीजियंस आर ऑल्सो अडेप्टेड टू द कंडीशंस. ठीक है, वहाँ के कंडीशन के अकॉर्डिंगली एनिमल्स को भी अडेप्ट किया जाता है. दे हैव थिक स्किनी और फर टू प्रोटेक्ट देम फ्रॉम द कोल्ड. उनकी स्किन कैसी होती है, थिक होती है, और जो उनके ऊपर फर होते हैं वो उन्हें प्रोटेक्ट करते हैं कोल्ड से. फॉर एग्जाम्पल याक्स हैव लॉन्ग हेयर टू कीप देम वॉर्म. उनके एकदम लॉन्ग लॉन्ग हेयर होते हैं उन्हें वॉर्म रखने के लिए. स्नो लेपर्ड हैज थिक फर ऑन इट्स बॉडी. स्नो लेपर्ड जो है उसके भी थिक हेयर होते हैं. देखो ये आपको पिक्चर में दिए हुए हैं, लुक दिस है, सी क्या माउंटेन गॉड्स. ये माउंटेन की गॉड है, कितने बड़े बड़े फर हैं इनके, इंक्लूडिंग फीट एंड टोस. दिस प्रोटेक्ट इट्स फीट फ्रॉम द कोल्ड व्हेन इट वॉक्स ऑन द स्नो. जब वो स्नो पे चलता है तो उससे वो प्रोटेक्ट करते हैं. द माउंटेन गॉड हैज स्ट्रॉन्ग हूव्स फॉर रनिंग अप द रॉकी शॉल स्लोप्ड ऑफ द माउंटेन्स. एज वी गो अप इन द माउंटेनियस रीजन्स द सराउंडिंग्स चेंज एंड वी सी डिफरेंट काइंड ऑफ एडेप्शंस एट डिफरेंट हाइट्स. हमें अलग अलग हाइट पे अलग अलग तरीके के एडेप्शंस देखने को मिलते हैं. ओके, फिर क्या दिया है ग्रास लैंड के बारे में. अ लायन लिव इन अ फॉरेस्ट और अ ग्रास लैंड इज अ स्ट्रॉन्ग एनिमल दैट कैन हंट एंड किल एनिमल लाइक डियर. कैसा होता है, ये स्ट्रॉन्ग एनिमल होता है, ठीक है, और वो अपने जो दूसरा एनिमल जैसे कि डियर है उसे शिकार करता है. इट इज लाइट ब्राउन इन कलर. वो कलर में कैसा होता है, लाइट ब्राउन. लुक एट द पिक्चर ऑफ अ लायन एंड दैट ऑफ डियर. हाउ आर द आईज प्लेस्ड इन द फेस फॉर दिस टू एनिमल्स. मतलब उनकी आईज किस तरीके से प्लेस्ड की हुई है वो आप देखिए. टाइगर की सीधी है और इसकी साइड में है डियर की, है ना. आर दे इन द फ्रंट और ऑन द साइड ऑफ द फेस. लायंस हैव लॉन्ग क्लोवन इन देयर फ्रंट लेग्स दैट कैन बी विथड्रॉ इन साइड द टोस. डू द फीचर ऑफ द लायन हेल्प इट इन एनी वे टू सर्वाइव. इट इज लाइट ब्राउन कलर. हेल्प इट टू हाइड ड्राई ग्रास लैंड व्हेन इट हंट फॉर प्रे एनिमल टू ईट. मतलब क्या है, जो लाइट ब्राउन कलर है तो वो क्या करता है, जो ड्राई यानी जो घासें सूख जाती है उसके बीच में वो छिप सकता है, इसलिए उसका कलर ऐसा होता है. द आईज इन फ्रंट ऑफ द फेस अलाउ इट टू हैव अ करेक्ट आइडिया अबाउट द लोकेशन ऑफ इट्स प्रे. मतलब उसके जो फ्रंट आईज होती है वो उसे आइडिया उससे उसे मिल जाता है कि जो उसका प्रे यानी जो उसका शिकार है वो उससे कितना दूर है और उसकी क्या लोकेशन है. A deer is another animal that live in forest and grassland. It has a strong teeth for chewing hard plant stem of the forest. वो क्या करता है, जो hard plant जिन्हें plant के जो hard stems होते हैं उसे वो चबा कर खाता है. A deer needs to know about the presence of predators. मतलब animal like lion that make it their prey. Predators means होता है जो उन्हें शिकार बनाते हैं वो. In order to run away from them and not become their prey. और उस वजह वो उनके हाथ में ना आए और भाग जाए, इस वजह से उनकी आईज जो होती है वो साइड में होती है. इट हैज़ लॉन्ग ईयर टू हियर मूवमेंट ऑफ प्रेडेक्टर्स. और उनके जो लॉन्ग ईयर्स होते हैं वो उन्हें क्या हेल्प करते हैं, जो उसकी आने की आहट जो होती है वो उन्हें उससे मिलती है. इट हैज़ द आईज ऑन द साइड ऑफ इट्स हेड अलाउ टू लुक इन ऑल डायरेक्शंस फॉर डेंजर. और वो उनके साइड की आईज उनको हेल्प करती है उनके आसपास के हर जगह के मूवमेंट पर ध्यान रखने के लिए. द स्पीड ऑफ द डियर हेल्प देम टू रन अवे फ्रॉम द प्रेडेक्टर्स. और जो उनकी स्पीड है दौड़ने की वो उन्हें उनके जो शिकारी हैं उनसे बचाने के लिए होती है. देयर आर मैनी अदर फीचर्स ऑफ अ लायन. बहुत से फीचर्स हैं अ डियर और अदर एनिमल एंड प्लांट्स दैट हेल्प देम टू सर्वाइव इन देयर हैबिटेट्स. और इस तरीके के अलग अलग फीचर्स जो है उन्हें सर्वाइव करने में हेल्प करते हैं.
सम एक्वेटिक हैबिटेट्स, कुछ एक्वेटिक हैबिटेट्स के बारे में दिया है जो कि इसमें है ओशियंस. वी ऑलरेडी डिस्कस्ड हाउ फिश आर अडेप्टेड टू लिव इन द सी. मैनी अदर सी एनिमल हैव स्ट्रिमलेंट बॉडीज टू हेल्प देम मूव इजीली इन वाटर. वो आसानी से मूव कर सके. देयर आर सम सी एनिमल लाइक स्क्विड्स एंड ऑक्टोपस विच डू नॉट हैव दिस स्टेमुलेटेड सैप. उनके स्टेमुलेटेड सैप नहीं है. दे स्टे डीपर इन द ओशियन. इस वजह से वो तैरते नहीं है ऊपर ऊपर, वो डीप यानी अंदर की तरफ रहते हैं ओशियन में. नियर द सी बेड एंड कैच एनी प्रे दैट मूव टूवर्ड्स देम. और वो किसी भी जानवर को शिकारी बना लेते हैं जो छोटे छोटे रहते हैं अंदर. हाउएवर दे वैन दे मूव इन वाटर दे मेक देयर बॉडी शेप्ड स्टिमुलेटेड. और जब वो मूव करते हैं तो वो अपनी बॉडी को स्टिमुलेटेड कर लेते हैं कि जिससे वो स्विम कर सकें. दिस एनिमल हैव गिल्स टू हेल्प देम यूज डिजॉल्व ऑक्सीजन इन वाटर. और उनके में भी एक गिल्स होता है जो कि उन्हें हेल्प करता है ऑक्सीजन को लेने में. देर आर सम सी एनिमल लाइक डॉल्फिन्स एंड वेल्स दैट डू नॉट हैव गिल्स. उनको गिल्स नहीं होता. दे ब्रीथ इन एयर थ्रू नोस्ट्रिल और ब्लो होल्स दैट आर लोकेटेड ऑन द अपर पार्ट ऑफ देयर हेड. उनके जो वेल और डॉल्फिन होती है उनमें गिल्स नहीं होता. उनके हेड के अपर पार्ट में एक होल होता है, नोस्ट्रिल होती है जिसे वो ब्लो होल भी कहते हैं. उससे वो सांस लेती हैं. दिस अलाउ देम टू ब्रीथ इन एयर व्हेन दे स्विम नियर द सरफेस ऑफ वाटर. जब वो वाटर की सरफेस के पास घूम रही होती तब वो उससे सांस ले सकती है. दे कैन स्टे इनसाइड द वाटर फॉर अ लॉन्ग टाइम विदाउट ब्रीथिंग. और वो बहुत देर तक पानी में रह सकती हैं बिना सांस लिए. दे कम आउट ऑफ द सरफेस फ्रॉम टाइम टू ब्रीथ इन एन एयर. और वो बार बार अंदर जाती हैं फिर बाहर आती हैं सांस लेने के लिए और फिर अंदर चली जाती हैं. डिड यू एवर सीन दिस इंटरेस्टिंग एक्टिविटी ऑफ डॉल्फिन इन टेलीविजन प्रोग्राम और फिल्म ऑन ओशियन लाइफ. या आपने देखी होगी किस तरीके से डॉल्फिन जंप लगा लगा के अंदर आती जाती है. तो वो किस लिए आती है? ऊपर सांस लेने के लिए. नेक्स्ट है पॉन्ड्स एंड लेक्स. हैव यू सीन प्लांट्स ग्रोइंग इन पॉन्ड्स, लेक्स, रिवर्स एंड इवन सम ड्रेन्स? देखा होगा. गो ऑन अ फील्ड ट्रिप टू अ नियर बाई पॉन्ड्स इफ पॉसिबल एंड ट्राई टू ड्रॉ द काइंड ऑफ प्लांट दैट आर सीन देयर. हाउ आर द लीव्स स्टेम्स एंड रूट्स इन दिस प्लांट्स प्लेस्ड. किस तरीके से प्लेस्ड रहते हैं उसके बारे में पता करें. सम ऑफ दिस प्लांट्स हैव देयर रूट्स फिक्स्ड इन द सॉइल बिलो द वाटर. कुछ के ऐसे प्लांट्स होते हैं कि रूट्स जो हैं वो बिलो द वाटर में वो फिक्स्ड होते हैं. इट इंटरेस्ट टेरेस्ट्रियल प्लांट्स रूट्स नॉर्मली प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन द ये देखो जिसमें इसमें देखो बीच फर्स्ट पिक्चर जो दिए उसके प्लांट की जो रूट्स है वो कहाँ है? डीपर है, एकदम अंदर की तरफ सॉइल में है. लेकिन जो सेकेंड प्लांट की है वो पानी में ही है. अडेप्शन ऑफ न्यूट्रिएंट्स एंड वाटर फ्रॉम द सॉइल. हाउएवर इन एक्वेटिक प्लांट्स रूट आर मच रिड्यूस्ड इन साइज एंड दे मेन फंक्शन टू होल्ड द प्लांट इन प्लेस. द स्टेम ऑफ दिस प्लांट्स आर लॉन्ग. उनके स्टेम्स कैसे होते हैं? बहुत ही लंबे होते हैं, हॉलो एंड लाइट. The stem grown up to the surface water while the leaves and the flowers float on the surface of the water. Some aquatic plants are totally submerged in water. All part of the such plants grow underwater. सारा underwater ही होता है. Some of these plants have narrow and thin ribbon like leaves. उनकी narrow और thin ribbon की जैसी leaves होती हैं. This can bend in the flowing water. At some submerged plants, leaves are often highly divided through which the water can easily flow without damaging them. बिना उन्हें damage किए. Frog usually have ponds as their habitat. Frogs can stay both inside the pond water and well as well as move on land. मतलब वो land पे भी रह सकते हैं, water में भी रह सकते हैं. They have strong back leg and help them in leaping and catching their prey. और वो उन्हें हेल्प करते हैं उनके इंसेक्ट को कैच करने के लिए. दे हैव वेब्ड फीट विच हेल्प देम स्विम इन वाटर. और उन्हें वो वेब्ड फीट होती है जो हेल्प करती है स्विम करने के लिए. वी हैव डिस्कस्ड ओनली अ फ्यू कॉमन एनिमल एंड प्लांट्स कंपेयर टू द वाइडली
wide variety that live in the different habitats. You may have also noticed a very wide variety in plants around you. When you prepared a herbarium as part of the suggested activity chapter 7, imagine the kind of variety that you could see in a herbarium of leaf and plant from all region of the earth. Earth ke sabhi region ke.